भारत और पाकिस्तान के बीच चल रही तनातनी के बीच पाकिस्तान की नापाक हरकतें हिमाचल प्रदेश तक पहुंचने लगी हैं। उत्तर भारत के प्रसिद्ध धार्मिक स्थल माता चिंतपूर्णी के क्षेत्र में ग्राम पंचायत बेहड़ भटेड़ के जंगल में बीती रात करीब 1:30 बजे जोरदार धमाके के साथ मिसाइल के टुकड़े जमीन पर गिरे और घटना स्थल पर आग लग गई। घटना स्थल के बिल्कुल नजदीक एक घर भी मौजूद था, लेकिन गनीमत रही कि किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। हालांकि पुलिस ने रात के समय ही कुछ अवशेष अपने कब्जे में ले लिए थे, लेकिन सुबह होने पर ग्रामीणों ने करीब 50 से 60 किलो का एक निष्क्रिय गोला और बरामद किया। वहीं प्रत्यक्षदर्शी सरजीत का कहना है कि आसमान में तेज रोशनी होने के चलते उनके पालतू कुत्ते काफी देर से भौंक रहे थे, जिसके चलते वो भी उठकर बाहर निकले। इसी दौरान एक जोरदार धमाका हुआ और उनके घर के नजदीक जंगल में कुछ अवशेष आकर गिरे, जिनके चलते तुरंत आग लग गई। हालांकि उस वक्त हुई बारिश के चलते व ग्रामीणों के हल्के प्रयास से आग बुझ गई। उन्होंने बताया कि मामले की सूचना तुरंत पंचायत के प्रधान और पुलिस को दी गई, जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुंच गई है। चिंतपूर्णी से ब्यूरो रिपोर्ट, पंजाब केसरी टीवी। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।